पंजाब में जेलों में अब स्वाइन फ्लू और अन्य महामारियों से बचाव के लिए सरकार अब गंभीर है, जिसके चलते अब जेलों में महल डॉक्टरों की निगरानी में एक विशेष कैंप लगाए जा रहे हैं, जिसकी शुरुआत कपूरथला की सेंट्रल जेल से की गई है। देखते हैं विस्तृत रिपोर्ट कपूरथला से इंद्रजीत सिंह। My name is Mervin Nicholas. I am a physician assistant that work for the Veterans Administration in the United States. My first question to you, how do you feel for this event? Well, I look forward to doing this event. I've been doing it for the past 12 years with Sahita, and I enjoy it. Today's event is now in the central jail. What is the different with other events and jail event? What you recognize? Today you checked prisoners. What type of problem you find? What type of number of patient you can see? The numbers are basically the same. Patients we're seeing here for me is primarily secondary to old injuries. Ankles, knees, and most commonly back injuries, that, things like that. What is your suggestion to the prisoners? Try to take better care of themselves, primarily, and don't pass off minor, what they deem as minor injuries. Get it looked after, because that's the problem. They tend to take these minor injuries and it gets prolonged and become major problems because they haven't been taking care of themselves with it. So, what type of precautions? Precaution is minor, is not going for the prolonged and convert to the major. Primarily, yeah. You add some suggestion to the jail administration for their better treatment. What type of suggestion you can get? Well, that I can't really say since this is our first visit here. So, you know, we haven't been able to really make any suggestions to what that. But, you know, this event, I guess, will be a first step, you know, having more things like this, if it will help in taking care of the patients with their health. You know, so both the administration and the prisoners both seem to appreciate and enjoy what we're doing, so I guess that would be a good thing. Okay, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵਿੰਦਰ ਢਿੱਲਵਾਂ, ਮੈਂ ਹੈ ਨਾ ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੋਂ ਆਈ ਹਾਂ, ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਤੋਂ। ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆਈ ਸੀ ਯੂ 'ਚ ਨਿਓਨੇਟਲ ਆਈ ਸੀ ਯੂ ਨਰਸ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਡੈਨੀਅਲ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੋਂ ਹੀ ਆਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ। ਤਾਂ ਸਹਾਇਤਾ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸਾਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਵਾਲੰਟੀਅਰ ਉੱਥੇ ਅਮੈਰੀਕਾ 'ਚ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਮੇਰਾ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਕੈਂਪ ਆ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ 23 ਸਾਲ ਬਾਅਦ। ਸੋ ਰੀਅਲੀ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸੀ ਹਾਓ ਦ ਮੈਡੀਕਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਆਰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਡ ਇਨ ਇੰਡੀਆ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਕੈਂਪ ਲੱਗਾ ਆ, ਐਵਰੀਬਡੀ ਹੈਜ਼ ਇਸ਼ੂਜ਼, ਬਟ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹਜੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਬਲੱਡ ਸ਼ੂਗਰ, ਬਲੱਡ, ਸੋ ਪੀਪਲ ਡੋਂਟ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਆਫ ਦੈਮਸੈਲਵਸ, ਸੋ ਇਟਸ ਗੁੱਡ ਟੂ ਐਜੂਕੇਟ ਦੈਮ ਐਂਡ ਟੈਲ ਦੈਮ ਵਟ ਟੂ ਡੂ। ਸੁਜੈਸ਼ਨਸ ਇਹੀ ਆ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਿਸੇ ਦਾ 200 ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਤੇ ਆ, ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੇ ਕੰਪਲੇਨ ਉਹ ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਦੁਖਦਾ ਆ, ਪਰ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕੋਈ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਝਾਅ ਦਿੱਤਾ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਾਲਟ ਇਨਟੇਕ ਘੱਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਤੁਹਾਡਾ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ, ਵਾਕ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰੋ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿੱਦਾਂ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਨੋਰਮਲ ਆ ਸਕਦਾ। ਥੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਬਿਨਾਂ ਦਵਾਈਆਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸਿਹਤ ਦੀ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਕਰੋ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਈਨ ਫਲੂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਵੀ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਬਹੁਤ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਫੀਵਰ ਆ ਜਾਂ ਕੌਫ ਆ ਜਾਂ ਕੋਲਡ ਆ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਮਟਮਸ ਆ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਗਾਹਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਵੀ ਕੈਨ ਗਾਈਡ ਦੈਮ ਟੂ ਗੋ ਸੀ ਦਾ ਹੋਸਪਿਟਲ। ਲਾਈਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਔਰਥੋ ਦੇ ਕਾਫੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਔਰਥੋ ਦੇ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਐਕਸਰੇ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਇੱਥੇ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਔਰਥੋਪੀਡੀਸ਼ੀਅਨ ਆਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਡੀਸਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਆ। ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਮੈਡੀਸਨਸ ਵੀ ਅੱਛੀਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਵਾ। ਈ ਐਂਟੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਵਾਏ ਆ, ਐਂਡ ਆਲ ਇਨ ਆਲ ਦਾ ਕੈਂਪ ਵਾਸ ਰੀਅਲੀ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਐਂਡ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਔਨ ਵੈਰੀ ਵੈਲ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਸਵਾਈਨ ਫਲੂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਇਸ ਕੈਂਪ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਿਮਟਮ ਵੀ ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਡਾਇਗਨੋਸ ਲਈ ਰੈਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜੇ ਕਿਸੇ ਸਿਮਟਮ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ? ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ
अवेयर किया अंदर कैंप लगाया सी असी सारे पेशेंट्स दस्या कि स्वाइन फ्लू दे या होर सिमटम्स के उन्होंने अवेयर किया एंड जिहड़े सानू लग्या जदों ओपीडी करते हुए उन्होंने असी रैफर भी किया या असी उन्होंने ट्रीट किया। फिलहाल साडी जेल चो कोई स्वाइन फ्लू का पेशेंट डिटेक्ट नहीं होया एंड इट्स वेरी गुड थिंग। हाँ जी नाल जिहड़े जेल कर्मचारी ने उन्होंने डायग्नोस भी कर लिया। हाँ जी असी सारे नू अवेयर किया सीगा एंड वी टोल्ड देम के जे किसी नू भी लगते हैं कोई तो सानू आके दसो। लोगों ने दसिया भी तो असी उन्होंने चैकअप लिए भेजा। फिलहाल देयर इज़ नो एनी स्वाइन फ्लू इन अवर जेल। सर यदा यह फायदा है कि नॉर्मल मेडिकल हो रहा है और वधिया तरीके ना कर रहे हैं और ये हर एक मरीज़ को अच्छे तरीके ना देख रहा है। ये आपको बहुत ज़्यादा फायदा हो रहा जो भी प्रॉब्लम है तो बरीकी तरीके उन्होंने देखा जा रहा है। अगे ये की मदद मिलती है कि पहले बाहर जाना पैंता सी हुण जेल के अंदर ही कैंप लगना शुरू हो गए जी की फायदा हो रहा जेड़ा जेल के अंदर कैंप लग लग रहा है वो लेडीज़ और जेंट्स को बहुत ज़्यादा फायदा है। ये फायदा अज डॉक्टर साहब ने दवाइया भी दी की हो रहा है दवाइया भी दे रहे हैं अखों का भी चैकअप हो रहा है शुगर चैकअप हो रहा सारे चैकअप हो रहे हैं और वधिया फायदा है। सरकार तो मांग करते हो कि कैंप लगने चाहिए जी लगने चाहिए है जिहड़े बाहरों दवाइया नहीं मंगवा सकते जिहड़े अंदर भैन भरा बैठे है उन्होंने इदा के कैंपा का बहुत ज़्यादा फायदा होना चाहिए और नैक्सट टाइम भी लगना चाहिए है। ये हर एक मैडिकल का जो भी पेशेंट को कोई तकलीफ है वह हर एक चीज़ की सुनवाई हो रही है हर एक दवाई मिल रही है चैकअप हो रहा हर एक चीज़ की तसली के नाल जिहड़ा मरीज़ को चैकअप हो रहा सरकार दा और जेल प्रशासन दा बहुत धन्यवाद है बहुत वधिया उपराला है इस तरह हुंदे रहने चाहीदे बहुत बहुत पहला सानू मतलब जेल प्रशासन दा बहुत बहुत धन्यवाद कर रहे जिन्हां ने सानू ये मेडिकल का फ्री कैंप लगवाया पहला लोगों बाहर लैन दवाइया लैन जाना पैंता टेस्ट बाहर करवाना पैंता है पर अज इन्होंने इतने कैंप लगवाया बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जिसे नाल सानू यह फैसिलिटियां मिली हर साडे बीमारी का चैकअप किया गया हाँ जी हाँ जी सारा कुछ दस्या गया जी सारिया बीमारियों बारे दस्या गया उन्होंने टेस्ट लिख के साडे टेस्ट इतने फ्री हो गए सारे कैंप्स का असी जिस तरह अभी देखिए और कैदियों के हवालाती काफ़ी जोड़ा है रुझान है अपनी अपनी बीमारी बारे डॉक्टर साहबान दस रहे हैं कोई ना कोई अपने अपने बीमारी जिस तरह भी उन्हों का कम लैक ऑफ कम्यूनीकेशन है मेडिसन के वो अपना वहम कढ़ने के लिए सारा जिहड़ा है हैल्थ कार्ड के साडे मैडिकल ऑफिसर सारे साडा स्टाफ अज पूरी एफर्ट्स के नाल इन्हों चैकअप कराया जा रहा है और जो जो भी उन्होंने बीमारी आ रही हैगी है उसके संबंध के असी सारा जिहड़ा है उन्हों का इलाज उनका साडे मैडिकल ऑफिसर जिहड़े हैगे उस अनुसार कर लेंगे। एज फार द कंसर्न ऑफ स्वाइन फ्लू हैगा तो असी जदों ये स्टार्ट होया स्वाइन फ्लू का तो असी सिविल सर्जन नाल कॉन्टैक्ट करके उन्होंने पोस्टर वगैरह जिस तरह सानू दिते उन्होंने हाईलाइट करने के लिए असी अंदर बैरस वगैरह से लगाइया और सिविल सर्जन को असी एक रिक्वेस्ट लैटर भी लिख के भेजा भी जो भी तुम प्रकॉशनस ने सू दस दिन असी अकॉर्डिंग जोड़ा है अंदर ब्रीफ भी इनमेट्स न काफ़ी किया वो सू काफ़ी अच्छी असिस्टेंस मिली है। हाँ अज के कैंप के भी जोड़ा है मैक्सीम फोकस किया जाएगा भी स्वाइन फ्लू तो तुम किस तरह बचना है और रश वाली थान पर नहीं जाना है और कोई भी थोड़ा ज़्यादा बुखार हो रहा है कोई सिर दर्द हो रहा जो जे सिमटम्स ने सू जो है चैक करा सकते इन असी स्पैशलिस्ट डॉक्टर तो भी चैक करा सकते ये जी टीम आई है इन्हों की भी असी कोई ना कोई जो ऐसा पेशेंट होएगा तो असी उन्होंने चैकअप करावे। एड्स और नशा एक एड्स भी दोनों चीज़ें आपस जुड़िया खड़िया ने कि जेल कपूरथला जेल भी इन्हों भी कैदियों के मनों चेंज करने लिए नशिया तो और जो कोई एड्स का होंगे वो भी प्रबंध कर रहे। हाँ जी जिहड़ा हैगा एड्स का कंसर्न हैगा
वो तो खैर जो ऑन एडमिशन ही असं सारे बंद चैक कर लें और कोई हों तो उन्होंने क्लासीफाई करके प्रॉपर ट्रीटमेंट ए आर टी सेंटर जलंधर तो जोड़ा है चलवाया जा रहा है एडवाइज बाय द स्पेशलिस्ट डॉक्टर। सो कैंप के बिच भी जो कोई इस तरह की आएगी सिमटम आए तो उन्होंने भी ट्रीटमेंट दिता जाए। ड्रग डिडिक्शन से तो असी ओट वाला सिस्टम भी इतने हैगा साढ़े को ओट के एट प्रेजेंट अबाउट साढ़े को बिलो 200 साढ़े को इनमेट्स ने दे आर टेकिंग मेडिसन एज एडवाइज बाय द साइकेट्रिस्ट एंड अवर डॉक्टर तो वो डेली बेसिस से जिस तरह हैगा उन्होंने स्पैशलिस्ट डॉक्टर सू एडवाइज कर रहे हैं वो अकॉर्डिंग मेडिसन लै रहे हैं डेली। करके हटांगे जी 31-3 तक सारे जिहड़े है इस तरह कैंप चलते।